हेलो दोस्तों, हम आज बेल्ट्रॉन का सोनी टाइपिंग पे मॉक टाइपिंग टेस्ट करने जा रहे हैं। तो बिल्कुल आपको दिखाते हैं मैंने जो टाइपिंग टेस्ट किया है। जस्ट तो देख सकते हैं मैंने जो है टाइपिंग ये हिंदी का किया है। अभी नेट स्पीड दिखा रहा है 39 पर वर्ड मिनट और 40 ग्रॉस। 39 ही काउंट होगा नेट स्पीड और एक्यूरेसी 97% है। ये मैंने 7 मिनट 26 सेकेंड में मारा है 300 पैराग्राफ का। और इनमें से 8 जो है मेरा एरर हुआ है। 125 टाइम्स मैंने जो है बैक स्पेस प्रेस किया है। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो बिल्कुल दोस्तों लगे रहिए बेल्ट्रॉन एग्जाम के साथ।